हेलो गाइस, कैसे आप सब लोग। आप देख रहे हैं आदर्श और मेरा नाम है आदर्श। तो गाइस जैसे आप देख सकते हैं मेरे पास है डॉम्स की वाओ किट। और गाइस ये मेड इन इंडिया है, मेड इन इंडिया। ठीक है, कोई मेड इन चाइना नहीं लिखेगा कमेंट में, समझे। गाइस देख सकते हैं डॉम्स एवरी माय नेशन नीड्स प्रिपरेशन। गाइस मैं इसे ऑलरेडी ओपन कर चुका हूँ तो इसे ध्यान मत दीजिएगा। गाइस ये देख सकते हैं, ये यहाँ इसकी MRP है 49 रुपीज़। गाइस देखिए इसमें कुछ नहीं, ये दिखा दिया तो बस फिर तो बात ही क्या रह जाएगी, वीडियो क्यों बनाऊँ मैं, है ना। अगर यही बात आ जाएगी तो क्यों बनाऊँ मैं वीडियो, आप तो ऐसे ही देख लोगे फिर इसके अंदर का। लेकिन मैं फिर भी मैं दिखाऊँगा। अरे खुल जा बाबा, 1 मिनट गाइस, आप ज़रा वेट करिए। तो गाइस मैंने अभी इन्हें निकाल के अरेंज कर लिया। तो गाइस अब आप देख सकते हैं कुछ ऐसे। तो गाइस पहले हम शुरुआत करते हैं इससे, स्केल से। तो गाइस देख सकते हैं डॉम्स का Q5 सेंटीमीटर वाला। ओ ओ ओ नहीं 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 नहीं, मेरी डेकोरेशन खराब हो गई गाइस। तो गाइस अभी हम स्केल को खोलते हैं। खुल जा भाई मेरे। गाइस ये ऐसी चीज़ है ना जो चिपकी रहती है ना, तो नाखून चाहिए होते हैं। और फिर गाइस नाखून निकालो तो फिर घर वाले डांटते हैं, तो फिर जैसे जैसे खुलना पड़ता है। 1 मिनट, अरे निकल जा भाई में से, निकल जा। कल निकलेगा क्या, ये प्रॉब्लम रहती है। ओ माय गॉश, यो गाइस देख सकते हैं स्केल तो बड़ा चौड़ा सा है, एकदम मस्त है, एकदम अच्छा लग रहा है। 1 मिनट, और देख सकते हैं ऐसा ऐसा हमारा स्केल है 15 सेंटीमीटर का, चौड़ा सा है। मुझे अच्छा लगा। कभी इसकी क्वालिटी एकदम टाइट सी है, ज़्यादा जल्दी मुड़ता भी नहीं है ये, ज़्यादा जल्दी मुड़ता भी नहीं। यार 1 मिनट का कैमरा सेटअप कर लूँ मैं। हो जाओ बस बस बस, हिला नहीं है, हिला नहीं, यस। तो गाइस अब हम इसके स्केल को डाल लेते हैं अंदर। तो गाइस अभी हमने स्केल को डाल लिया अंदर। अब हम निकालते हैं अपना दूसरा सामान, पेंसिल निकालते हैं गाइस। अरे यार कुछ ही जरा हिलना नहीं है भाई। तो गाइस इसमें मेरे क्या होगा, इसको घटिया फोन मजाक कर रहा हूँ। तो गाइस ये मेरे डॉम्स की यार, तो गाइस ये डॉम्स की कार्बन सुपर डार्क पेंसिल है, जैसे कि आप देख सकते हैं। और यहाँ पे मेड इन इंडिया की है। इस पेंसिल एक बार बहुत इसकी ये जो आपको दिख रही होगी, तो यहाँ ध्यान से देखो, इसके यहाँ पर थोड़ा मोटा सा है। गाइस पेंसिल रह गई। अब लगता है अगली पे ये आते हैं पेंसिल कलर्स। गाइस ये कुछ ऐसे यहाँ पे खोलने पड़ेंगे। ओह अरे यार, तो फिर गिर तो गाइस ये फिर गाइस इसकी गिरने की नौबत नहीं लगती। अच्छा एक और है रेड कलर, मैं वन ऑफ द फेवरेट कलर। गाइस कलर एकदम स्मूथ है, एकदम अच्छा फील आई है। कलर अच्छी आई है, मतलब देखने में इतना अच्छा लग रहा है। मज़ा आ रहा है दबाने में। तो गाइस अब इनको अंदर डालते हैं और अगली इसकी तरफ पढ़ते हैं ना। ये जो मुझे ना बचपन शौक था, जैसे आप यहाँ पे देख रहे होंगे लाइट से जो कलर लगे पड़े हैं ना, उन्हीं की तरह लगाता हूँ। तो बचपन शौक है, पता नहीं क्यों। और गाइस मैं अभी फ़िलहाल 7 में हूँ।
तो देख के शौक मत होना। अरे नीचे गिर गया क्या? बहुत टाइम लगता है इसको करने में, बड़ी मुशक्क़त के साथ करना पड़ता है, बड़ी मुशक्क़त। अरे यार ये फिर हो गया टेढ़ा बेड़ा। भाई टेढ़ा बेड़ा मत हो ना। ऑरेंज ऑरेंज कलर भी था क्या इसमें कोई? भाई ऑरेंज कलर भी था क्या? ऑरेंज तो नहीं, ऑरेंज तो नहीं है भाई इसमें। यहाँ पे ऑरेंज कैसे आया? मुझे वो समझ नहीं आ रहा। समझना इसको लगा देता हूँ। भाई छोड़िए, आप ये वाला सीन को थोड़ा आगे बढ़ा देना, स्किप कर देना, मतलब वीडियो नहीं, इस वाले सीन को। मैं थोड़ा स्ट्रगल में लग गया था, अब मैंने लगा दिया लाइन से। आगे बढ़ते हैं। अब गाइस आते हैं हमारे स्केच पेन की तरफ। यार ये एक जगह में आया ना सीधा। हो जा भाई मेरे, हो जा। हाँ तो भाई स्केच पेन्स के बारे में, तो गाइस आइए इन्हें खोलते हैं। वाटर कलर पेन्स, वाओ वाओ। अरे यार तो हिल गया। ये तो प्रॉब्लम लगती है गाइस, तो स्टेबल ही नहीं आ पाता। तो गाइस ये एक ऑरेंज कलर है। गाइस बहुत ज़्यादा लगानी पड़ गई। अगर आपके अगल बगल कोई बॉडी बिल्डर आता है तो उससे खुलवाना। छोटे बच्चे कहीं पहना ट्राई करें, मतलब अच्छे कलर से, मतलब ये अरे ये कैमरे में तक नहीं दिख रहे, ये और ये और ये और ये। गाइस अगर आपको इन कलर्स के नाम पता है तो बता देना। मुझे पता है मैं फालतू सवाल पूछ रहा हूँ, लेकिन फिर भी तो गाइस अभी मैं इसको अंदर डाल रहा हूँ, वही स्ट्रगल कर रहा हूँ। ये लड़का बहुत काम चल रहा है। इसको आप सब्सक्राइब करो, फॉलो करो। फॉलो का बात करो। मेरा स्केच कलर कर दिए। अब ये आता है हमारा वैक्स कलर्स, वैक्स क्रेयॉन्स। तो गाइस मैं कुछ सेकंड में थोड़ा कंफ्यूज हो गया कहाँ से खोले। तो याद है, अरे ये तो वो वाले है ना डॉम्स के। तो ये यहाँ से ऐसे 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 यही खोलते हैं। अरे भाई साहब तो बाहर ही आ गए एकदम से, तो बाहर ही आ जाओ सब, आ गए ना गाइस। इससे तो ज़्यादा स्मेल भी नहीं आता, मतलब कुछ लोकल क्रेयॉन्स होते हैं ना गाइस, तो स्मेल आती है उनमें बहुत। तो है लेकिन इनमें नहीं आ रही। तो है ये बच्चों के लिए बहुत सही है, ये तो मेरे दोस्त ने दिया, लेकिन और मैं लाया खुद से। अरे फोकस हो जा भाई, मेरे हाथ पे नहीं, इस पे फोकस हो जा। एक बार मतलब एक बार फोकस हो जाए ना, अब कसम से। ओ देखो आपको दिखा ब्राउन कलर। तो जैसे इन पे लिखा हुआ है, जैसे इस पे डीप ब्लू, इस पे लाइट ग्रीन, और इस पे लड़कियों का फेवरेट पिंक। तो गाइस ये हुई बात है। गाइस मैं दोबारा स्ट्रगल कर रहा हूँ इनको डालने में। इनको निकालने में बड़ी आसानी आती है गाइस, डालने में बाप भाई साहब भाई, मतलब क्या ही बोलूँ गाइस, बहुत स्ट्रगल लगता है। तो इतना स्ट्रगल तो किसी जज ने भी नहीं किया होगा। तो गाइस जी कसम से बताऊँ ना, ये वीडियो मेरी 2 मिनट की बनने वाली थी, लेकिन ये स्ट्रगल करते करते मेरी वीडियो ना 10 मिनट की हो गई। अरे घुस जा भाई। अरे यार ये ओ अब आया मामला समझ में। भाई एक और गिरा पड़ा है भाई, कितना है यहाँ।
अरे गाइस थोड़ा से बगल में रखो। ओ माय गॉड गाइस, मुझे कभी नजर में आई चीज़। अब सोचो तो ये स्केल आपके लिए कितना पड़ेगा, कितना रुपये, 5, 10, 20 रुपये का। क्या जब आपको दिख रहा तो यहाँ पे देखा था मेरे जस्ट नाखून की राइट साइड। ये देखो आपको दिखाता हूँ, इधर इधर। नाखून। अरे यार फोकस हो, थोड़ा आपको बात दिखाता हूँ। तो गाइस ये हमारा शार्पनर है, एक्स्ट्रा लॉन्ग पेंसिल शार्पनर। तो गाइस ये सिंपल सा है, हाँ ठीक ठाक ही है। मैं ज़्यादा कुछ कहूँगा नहीं इसके बारे में। अरे टेप कैसे लग गई इसमें। गाइस ये इरेजर है, सच बताओ तो मुझे इसे खोलने का बिल्कुल मन नहीं कर रहा। नई नई वाली इरेजर होती है ना, इसे खोलने का बिल्कुल मन नहीं करता। खोलो क्या तो मुझसे गलती से खुल गई। नहीं मत कर। तो गाइस ये है, अच्छा ये चीज़ सही करिए। देखो यहाँ पे ऐसे छाप रहता है, यहाँ पे ऐसे छाप रखा है। तो गाइस आपको कैसे, तो गाइस जैसे मैंने आपको ये दिखाई, तो गाइस उसके बाद मैंने वीडियो स्टॉप कर दी थी, फिर मैंने ये समेटा बड़ी मुश्किल से। तो गाइस ऐसा लगे आपको आज की ये वीडियो। और गाइस आपका अगर आपको ऐसी और अनबॉक्सिंग वीडियोस चाहिए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर दें। और गाइस मेरे वीडियो को लाइक करें और कमेंट करके बताइएगा। जो मैंने कलर्स का नाम पूछे उन कलर्स का नाम बताइएगा, देखते हैं किन लोगों में ज़्यादा दिमाग है। तो गाइस आज के लिए बस इतना ही। थैंक्स फॉर वॉचिंग, बाय बाय।